एक नुआ भिडियो आपण मानक स्वागत करछि। आज प्रकृतिर सौंदर्य को आम उपभोग करवा। आज भिडियो रे आमे बड़ा जंगल आमर जो रहुछि भल बढ़िया बढ़िया जगह आज आपण मानक देखेबी। चलतु आज बुली जावा प्रकृतिर सौंदर्य को उपभोग करवा। आपण मैंने देखिथे जब भी आपंकर मन किसी भी खराब थी किसी आसी जीवे एमती गोटे निछाटिया जगह देखी माने धान बिल हो जेकोसी जगह हो गोटे भल जगह सुलसुलिया पवन मारुव एत आराम से बस 10 मिनिट बस पड़े आप सब प्रकार माने टेंशन गायब हो एत सुंदर परिवेश रे। दोस्तों आपण मानक केमती भल लगे केमती लगे कहि परिबेनी किंतु मते बहुत भल लगे। हमर जो परिवेश मते जेतेले बेसी टेंशन लगे मु जाई गोटे निछाटिया जगह बसे मते बढ़िया पवन सुलसुला पवन मारुथो केते शांति लगे रिलैक्स होके आपण घर को फेरबे। माने आपण भी चेष्टा करनदो केबे भी ए भाग दौड़ माने एते बिजी टाइम भीतर बाहर करी माने जोड़ा नेचुरल पार्क रे नहीं पार्क रे तो बहुत लोक अछंती नेचुरल जो माने बिल फेत होइथिबो कि बल बड़ पड़िया थिबो जंगल पाखापाखि नई जाइथिबो
से पाखे जाइए आराम से बसतु आपड़ जापारे नेचर केते रिलैक्स करुचे मनीष को। केमती भल लगे केमती लगे कहि परिबेनी किंतु मते बहुत भल लगे। हमर जो परिवेश मते जते बेसी टेंशन लगे मु जाई गोटे निछाटिया जगह बसे मते बढ़िया पवन सुलुसुला पवन मारथो केते शांति लगे रिलैक्स होके आपण घर को फेरबे। माने आपण भी चेष्टा करनु केबे भी ए भाग दौड़ माने एते बिजी टाइम भीतर बाहर करी माने जोड़ा नेचुरल पार्क रे नहीं पार्क रे तो बहुत लोक अछंती नेचुरल जोठी माने बिल फेत हितबो किमा बल बड़ पड़िया थिबो ना जंगल पाखा पाखी नई जाइथिबो से पाखरे जाइके आराम से बसंतु आपण जानि परबे नेचर केते रिलैक्स करूचे मनीष को। ठीक अच्छे सांग मैंने आपण तो देखिले आज माने नेचर विषय पुणी एक नुआ वीडियो नहीं आपण मान सहित पुणी देखा रही। जय हिंद जय भारत।